Atom is the smallest unit of any substance. So welcome to Science Pedagogics, Science Made Easier. और आज जो टॉपिक आपके लिए ईजियर बनाया गया है वो है स्ट्रक्चर ऑफ एटम. बिफोर प्रोसीडिंग डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एज योर सपोर्ट मैटर्स अ लॉट इन दिस जर्नी. Hello students, children, today we are going to start chapter 4 of science, that is structure of atom. In this chapter we shall learn how the various subatomic particles were discovered and various theories which are proposed by different scientists regarding the structure of atom. What is the meaning of atomic number, what are the atomic mass, or we can say mass number, and isotopes and isobars also. So before starting the chapter, let us have a look on the historical aspect of discovery of atoms. In the 5th century, Democritus Leucippus proposed that all matter are made up of tiny particles, and he named these particles as atomos. 5th BC के अंदर Democritus Leucippus ने बताया कि जितने भी मैटर होते हैं, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैशियस फॉर्म में हो, सभी मैटर टाइनी पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं और इन पार्टिकल्स को उसने नाम दिया एटमोस, विच इज अ ग्रीक वर्ड. Now, in 1808, Dalton proposed a scientific definition of these atoms. Dalton told that matter is made up of small particles and these particles are indivisible. When the particles combined, they form molecules and they react with each other. Particles of one element are similar or they are identical, and particles of different elements are different from each other. So, various postulations were given by Dalton. But by the end of 19th century, subatomic particles were discovered. Subatomic particles means the discovery of electrons, protons and neutrons. Yes children, we are talking about these particles. Actually, the discovery of cathode rays. Discovery of cathode rays help out to know more about these subatomic particles. So first of all, we will study how the cathode rays were discovered. And what was the experiment done by scientist, that is Julius Plucker, in 1859. So 1859 में क्या हुआ बेटा कि Julius Plucker नाम के एक scientist ने discharge tube पर experiment किया. Discharge tube क्या होती है? Discharge tube is a glass tube which is packed at both the ends. ये एक glass, hard glass की tube है जो दोनों end से पैक है. और इसको seal pack करने में इसमें दो electrodes भी attached हैं. That is cathode and anode, which are further connected with high voltage battery. Okay, now this discharge tube is also connected with a vacuum pump just to maintain the pressure inside the tube. Discharge tube glass की tube है, जिस दोनों end इसके closely packed हैं, दोनों end seal packed होने से पहले उसमें हमने दो electrodes insert किए. Electrodes को हमने high voltage battery से connect किया. Okay, and as well as there is a vacuum pump also attached with this tube so that we can maintain the pressure inside the tube. अब इसके अंदर प्लकर ने क्या किया, कैथोड रेज डिस्कवरी में इस डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर कोई भी एक नोबल गैस फिल करी, फॉर एग्जाम्पल एनी ऑफ द नोबल गैस यू फिल्ड, एंड एटमोस्फेरिक प्रेशर मीन्स जो प्रेशर इसके अंदर रखा, दैट इज 10^-2 एटमोस्फेरिक प्रेशर. देन these two electrodes were connected with 10,000 voltage battery. Means, according to Plucker, when an electric current allowed to pass through a gas which is filled in discharge tube at very low pressure and high voltage, okay, then some of the rays, they arises from cathode and move towards the anode. जब हम इस डिस्चार्ज ट्यूब में इतने कम लो प्रेशर पर मीन्स 10^-2 प्रेशर और 10,000 वोल्टेज के पोटेंशियल डिफरेंस पर इसमें जब इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो इसमें जो है एक पर्टिकुलर टाइप की रेज निकलती हैं और इन रेज को उसने नाम दिया कैथोड रेज. अब कैथोड रेज ही नाम क्यों दिया, उसका रीजन ये है बिकॉज दिस अराइजेज फ्रॉम द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी. अभी नेगेटिव टर्मिनल से निकल रही है और मूव कहाँ कर रही है, पॉजिटिव टर्मिनल मीन्स एनोड की तरफ ये मूव कर रही है, तो उसने इन रेज का नाम दिया कैथोड रेज. बट दीज रेज आर इनविजिबल, सो उन रेज की स्टडी करने के लिए यहाँ अंदर की एक कोटिंग की जाती है, दैट इज ऑफ जिंक सल्फाइड. तो जब ये रेज इस जिंक सल्फाइड की लेयर को हिट करती हैं तो एक पर्टिकुलर कलर की लाइट एमिट होती है, एंड दैट कलर ऑफ लाइट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ गैस विच इज फिल्ड इन दिस डिस्चार्ज ट्यूब. यानी
कि जब ये जिंक सल्फाइड की लेयर हमने इसके ऊपर अंदर की साइड लेयर बना दी, तो ये जो पार्टिकल्स हैं, जो कैथोड रेस निकल रही है, पार्टिकल नेचर की जो गैस रेस निकल रही है, ये रेस जब जिंक सल्फाइड की लेयर को हिट करेगी तो इसमें आयनाइजेशन होगा गैस का, और आयनाइजेशन होने के कारण एक पर्टिकुलर कलर जो है वो ग्लो करेगा। और कलर किस पे डिपेंड करेगा? नेचर ऑफ द गैस विच इज फिल्ड इनसाइड द ट्यूब। ओके, एंड जूलियस प्लकर डिस्कवर्ड दिस रेस इन 1859। हु डिस्कवर्ड दिस वन? दैट इज जूलियस प्लकर। ओके, एंड ही स्टडीड द नेचर ऑफ दिस रेस बाय वेरियस मैथड्स, मीन्स उसने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया, उसने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया, और जो नेचर है गैस का नेचर है उसमें जब उसने स्टडी किया तो ये पाया कि ये रेस जो है वो पार्टिकल से मिलकर बनी हुई है। ओके, सो वॉट कंक्लूजन ही ड्रॉन फ्रॉम दिस एक्सपेरिमेंट, दैट वैन एट वेरी हाई लो प्रेशर एंड हाई वोल्टेज गैस फिल्ड इन अ डिस्चार्ज ट्यूब, इलेक्ट्रिक करंट इज पास थ्रू इट, देन नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स, वाई ही अज्यूम दैट दीज आर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स, बिकॉज दीज रेज अराइजेज फ्रॉम नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी एंड दे आर दीज पार्टिकल्स आर मूविंग टूवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी। सो दिस लेड टू द डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इलेक्ट्रॉन्स वर डिस्कवर्ड बाय जे जे थॉम्सन इन 1897. This experiment was done in 1859, and in 1897 J.J. Thomson discovered electrons. Okay, the mass of the electron is equal to 9.1 multiplied by 10 raised to the power minus 31 kilogram per electron. This is the mass of the electron. ओके, विच इज नाउ टेकन एज नेग्लिजिबल, मीन्स इतना कम मास अब कैसे माना जाता है कि इलेक्ट्रॉन्स का मास नेग्लिजिबल होता है, एंड द चार्ज कैरीड बाय इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स पे जो चार्ज कैरी होता है दैट इज इक्वल टू 1.6022 मल्टीप्लाइड बाय 10 रेज टू द पावर 19 कूलम्ब्स। कूलम्ब इज अ यूनिट ऑफ चार्ज, कूलम्ब इज अ यूनिट ऑफ चार्ज। नाउ फॉर कैलकुलेशन वी टेक इट एज अ माइनस 1 नेगेटिव चार्ज, the charge on electron is taken as minus 1 negative charge, whereas mass of the electron, electrons ka mass jo hai wo kya consider kiya jata hai, that is negligible. Okay, now this led to the discovery of electrons. Second subatomic particle is proton. In the second experiment, what scientists done, that they have just taken this cathode as a perforated cathode. उन्होंने क्या किया, एक कैथोड की थिन शीट लेने के बजाय एक परफोरेटेड कैथोड यूज किया। जो परफोरेटेड कैथोड यूज किया और उन्होंने इतने ही कम, मीन्स 10 रेज टू द पावर माइनस 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर और 10,000 के हाई वोल्टेज बैटरी पे जब उन्होंने इलेक्ट्रिक करंट पास किया, एंड अ नोबल गैस, मीन्स एनी ऑफ द इनर्ट गैस आर्गन और हीलियम इज फिल्ड इन दिस वन, जब उन्होंने इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो क्या ऑब्जर्व किया कि कैथोड रेज तो जो है वो कैथोड टर्मिनल से यानी नेगेटिव टर्मिनल से अराइज हो ही रही थी, बट एट द सेम टाइम देर आर डिफरेंट रेज विच वर अराइजेस फ्रॉम एनोड एंड दे वर जस्ट क्रॉस्ड फ्रॉम दिस दीज होल्स विच आर मेड अप इन दिस कैथोड। मतलब उसी समय एनोड से भी एक पर्टिकुलर रेस निकलती है और वो रेस किस तरफ मूव करती है, टूवर्ड्स कैथोड। अब क्योंकि कैथोड जो है वो परफोरेटेड है तो वो इन होल में से पास होकर के दूसरे टर्मिनल की तरफ आ जाती है, एंड ही नेम्ड दिस रेस एज अ एनोड रेस। उन्होंने इसका क्या नाम दिया, दैट इज एनोड रेस। एनोड रेस आर ऑल्सो नोन एज कैनाल रेस, एनोड रेस आर ऑल्सो नोन एज कैनाल रेस, इनको हम कैनाल रेस के नाम से भी जानते हैं। नाउ व्हाट वुड बी द नेचर ऑफ दीज रेस, ये जो रेस है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है या न्यूट्रल है? तो अगर हम देखें तो ये रेस कौन से टर्मिनल से अराइज हो रही है, दैट इज पॉजिटिव टर्मिनल, और मूव किस तरफ कर रही है, नेगेटिव टर्मिनल। इट मीन्स दे आर मेड अप ऑफ पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स। इससे क्या पता चलता है कि एनोड रेस या कैनाल रेस जो है वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल से मिलकर बनी है। नाउ द डिस्कवरी ऑफ प्रोटोन हैज बीन टेकन प्लेस। अब यहाँ पर किस कौन से पार्टिकल्स की डिस्कवरी हुई है, दैट इज पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स, एंड द नेम ऑफ द साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड दीज पार्टिकल्स इज ई गोल्डस्टीन। सो ई गोल्डस्टीन इज द नेम ऑफ द साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड प्रोटोन्स इन
1919 में ई गोल्डस्टीन नाम के साइंटिस्ट ने डिस्चार्ज ट्यूब में कैथोड रे एक्सपेरिमेंट में परफोरेटेड कैथोड का यूज करके प्रूव किया कि जब हम किसी भी नोबल गैस में यानी इनर्ट गैस में इतने कम प्रेशर और इतने हाई वोल्टेज पर इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो नेगेटिवली रेज तो अराइज होती ही है, उसके साथ में पॉजिटिव रेज का भी डेवलपमेंट, पॉजिटिव रेज भी जो है वो फॉर्म्ड होती हैं, वो भी एमिट होती हैं एंड दीज आर ऑल्सो पार्टिकल इन नेचर। ये रेज भी पार्टिकल से बनी हुई है। नाउ द पार्टिकल्स विच फॉर्म्ड दीज रेज आर नोन एज प्रोटोन्स। इनका नाम क्या है? प्रोटोन्स। प्रोटोन्स कैरी सिमिलर चार्जेस एज इलेक्ट्रॉन्स। प्रोटोन्स पर भी वही चार्ज होता है जो इलेक्ट्रॉन्स पर होता है, बट दे हैव अपोजिट चार्ज, मीन्स दे हैव पॉजिटिव चार्ज। सो चार्ज ऑन प्रोटोन, चार्ज ऑन वन प्रोटोन इज 1.6022 इंटू 10^-19 कूलम्स। वहां पर नेगेटिव था, यहाँ पॉजिटिव। फॉर द कैलकुलेशन वी टेक दिस चार्ज एज अ प्लस वन यूनिट, यानी वन यूनिट पॉजिटिव चार्ज। ओके, नेक्स्ट इज मास ऑफ दीज प्रोटोन्स। इनका मास जो है दैट इज नॉट सो नेग्लिजिबल, दैट इज इक्वल टू 1.6 × 10^-27 किलोग्राम। अगर इस मास की हम कंपेयर करें इलेक्ट्रॉन के मास से तो ये नेग्लिजिबल नहीं है। इट मीन्स ये प्रूव होता है कि जो एटम का मास है वो कहाँ किन किन पर डिपेंड करता है, मास ऑफ दीज प्रोटोन्स, बिकॉज इलेक्ट्रॉन मास इज कंसिडर्ड एज अ नेग्लिजिबल मास। ओके, सो दे कैरी 1.6 × 10^-27 किलोग्राम मास, देयर चार्ज इज 1.6022 × 10^-19 कूलम्स। अगर हम रिलेटिव मास की बात करें तो वन प्रोटोन मास इज इक्वल टू द मास ऑफ वन हाइड्रोजन एटम। ओके, अगर एक प्रोटोन के मास का कंपेयर करें तो इसका मास जो है वन हाइड्रोजन एटम के मास के इक्वल होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन्स का मास कितना होता है, इलेक्ट्रॉन्स का मास हाइड्रोजन के मास के कंपैरिजन में 1/8/3 पार्ट। वन हाइड्रोजन के एटम के कंपैरिजन में इलेक्ट्रॉन का मास 1/8/3 जो है पार्ट होता है, जबकि प्रोटोन का मास वन हाइड्रोजन एटम के मास के इक्वल है। So their mass is considered, whereas the mass of electrons are not considered. These are the two discoveries, or these are the two experiments which led to the discovery of protons and electrons. And now the neutrons discovered by after when the J.J. Thomson proposed the structure model of atom. So about J.J. Thomson model and Rutherford model we will discuss in our next video. So children, if you have any doubt regarding this topic, then you can ask your doubt in comment box. Thank you. Thank you for watching. Please like, share and subscribe. And इस chapter से related और videos आपकी screen पे shown हैं. And please keep updated with yourself about our further videos.